दोस्तों आज हमारे पास टीवीएस अपाचे आई है और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ऐसी क्या दिक्कत है, ना सेल्फ से स्टार्ट हो रही है ना किक से स्टार्ट हो रही है। प्लग दिखाइए। देखिए दोस्तों, हमने इसका प्लग भी खोल लिया है। प्लग खोलने के बाद किक बिल्कुल फ्री हो जाती है। देखिए किक बिल्कुल फ्री होती है, मगर किक फ्री नहीं है। किक के बहुत टाइट है, किक जाम चल रही है और आप आवाज़ ही सुन रहे हैं। दोस्तों आप लोगों ने देखा किस तरह से इसके इंजन से आवाज़ आ रही है। उसकी किक बहुत ज़्यादा टाइट है, किक बिल्कुल एक जाम हो चुकी है, बहुत ज़्यादा टाइट लग रही है। दोस्तों फॉल्ट क्या है, आखिर फॉल्ट क्या है इस बाइक के, चलिए आप लोगों को हम बताते हैं और आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। आप लोगों को मैं इस वीडियो के अंदर फॉल्ट भी दिखाऊंगा और गाड़ी सही करके दिखाऊंगा। आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों देखिए, मैंने इसका मैग्नेट कवर खोल दिया है और इसकी सेल्फ की गरारी निकाल दी है और किक लगा रहा हूँ। तो किक तो फिलहाल फ्री लग रही है, मगर आवाज़ फिर भी आ रही है। देखिए दोस्तों, फॉल्ट हमको मिल चुका है। आप ये अंदर सेल्फ वन वे की गरारी देख रहे हैं, ये गरारी जाम हो चुकी है। जाम क्यों हुई है, चलिए हम मैग्नेट को खोल लेते हैं। यहाँ पर प्लग पानी की मदद से हमने ये देखिए, यहाँ पर हम प्लग पाना लगा लेते हैं मैग्नेट रोकने के लिए। और यहाँ पर हमारा 17 नंबर का बोल्ट लगा हुआ है। हम इस 17 नंबर के बोल्ट को गोटी की मदद से खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, तेज़ी के साथ हम बोल्ट को खोल लेते हैं और मैग्नेट को बाहर निकालेंगे। फिर आप लोगों को दिखाएंगे आखिर फॉल्ट क्या है, ऐसा क्या है इस गाड़ी के अंदर जो किक जाम हो रही है। चलिए, तेज़ी के साथ हमने बोल्ट खोल लिया है और पिलर को लगाकर हम मैग्नेट को बाहर खींच लेते हैं। देखिए मैग्नेट हमारा बाहर निकल चुका है और आप लोगों को हम फॉल्ट दिखाने वाले हैं। देखिए दोस्तों, पिलर को मैग्नेट से हटा देता हूँ। देखिए आप ये देख रहे हैं मेरे हाथ में मैग्नेट और सेल्फ वन वे होता है इसके अंदर। ये सेल्फ वन वे की गरारी है, यानी सेल्फ की गरारी है बड़ी वाली। ये बिल्कुल जाम हो चुकी है, एक साइड फ्री रहती है। ये देखिए, आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए कितनी बुरी हालत हो चुकी है इसकी सेल्फ बनवे की। आप देख रहे हैं सेल्फ बनवे की हालत कितनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। गोली बिल्कुल इसकी बिखर चुकी हैं, पूरा जाल इसका टूट चुका है सेल्फ बनवे का। चलिए, सेल्फ बनवे के 3 बोल्ट लगे हुए हैं एलेंकी के, 5 नंबर की एलेंकी लगती है। इसको हम फटाफट खोल लेते हैं। आसानी हमारे लिए इसलिए हो जाएगी, बोल्ट काफ़ी टाइट होते हैं और रोकने के लिए कोई मदद नहीं मिल पाती है। तो हम इसको वापस क्रेन के अंदर फिट कर लेते हैं और वहाँ पर हम प्लग पाना लगा लेते हैं ताकि हमारा मैग्नेट घूमे नहीं और हमारे ये बोल्ट है 5 नंबर के एलेंकी के सेल्फ वन वे के आसानी से खुल जाए। देखिए हमने आसानी से बोल्टों को खोल लिया है और बोल्ट बाहर निकल चुके हैं। हमारा सेल्फ वन वे मैग्नेट से अलग हो चुका है। आप देखिए कितनी ज़्यादा बुरी हालत है दोस्तों। फॉल्ट इसका यही था, इसकी गोली थी सेल्फ वन वे की बिखर चुकी थी। इसका जाल था जो सेल्फ गोलियों का वो टूट चुका था। सेल्फ गोली फंस चुकी थी सेल्फ बनवे के अंदर और गरारी के अंदर, इसीलिए हमारी वो गरारी जाम हो गई थी। और अब गरारी जाम हो गई थी तो मैग्नेट के साथ घूम रही थी और उसके साथ हमारा सेल्फ ही घूम रहा था। सेल्फ और गरारी सारी चीज़ें मिक्स हो गई थी, सब साथ में घूम रही थी, इसलिए हमारा किक टाइट चल रहा था, इसलिए हमारे इंजन से आवाज़ आ रही थी। चलिए दोस्तों, तेज़ी के साथ हमारे पास सेल्फ बनवे है। हम सेल्फ बनवे को इस मैग्नेट के अंदर फिट कर लेते हैं और इसके 3 बोल्ट लगे हुए हैं। तीनों बोल्टों को हम तेज़ी के साथ टाइट कर लेते हैं और फिर आप लोगों को हम दिखाएंगे बोल्ट टाइट करके और मैग्नेट गाड़ी के अंदर फिट करके गाड़ी को स्टार्ट करके। देखिए दोस्तों, हमने तीनों बोल्टों को बढ़िया तरीके से टाइट कर लिया है। चलिए हम हमारी जो सेल्फ वन वे की गरारी है, बड़ी वाली सेल्फ गरारी है, हम इसको फिट कर लेते हैं। कुछ इस तरह से हमने गरारियों के अंदर फिट करना है, मैग्नेट के अंदर इसको फिट करना है। आप लोग देख लीजिए, हमारा सेल्फ वन वे की गरारी फिट हो चुकी है और एक साइड फ्री रहती है। देखिए पहले क्या था, ये बिल्कुल दोनों साइडों में जाम थी। एक साइड में तो टाइट रहती है ताकि हमारा मैग्नेट घूमे और एक साइड फ्री रहती है, मगर पहले क्या था, दोनों साइडों में बिल्कुल जाम हो चुकी थी गरारी। दोस्तों क्रेन के अंदर हमने मैग्नेट को फिट कर लिया है और हमारे हाथ में ये पत्ती है। ये पत्ती कहाँ लगेगी और किस तरह लगेगी आप लोगों को दिखाता हूँ। पहले हम यहाँ पर हल्का सा ग्रीस लगा देते हैं ताकि ये हमारी पत्ती है हमारे हाथ में, ये लगने में आसानी हो जाए, गिरे नहीं। देखिए कुछ इस तरह से हमको यहाँ पर फिट करना है। देखिए दोस्तों, बहुत आसानी के ग्रीस की मदद से वहाँ पर वो पत्ती चिपक चुकी है और हमारे पास ये गरारी है सेल्फ वाली छोटी, हम इसको फिट कर रहा है। कुछ इस तरह से फिट करना है, जो छोटा वाला हिस्सा है वो अंदर की साइड रहना है और बड़ा वाला हिस्सा बाहर की साइड रहना है। देखिए कुछ इस तरह से हमको फिट करना है। देखिए दोस्तों, हमारी गरारी फिट हो चुकी है। अब हम इसकी पिन लगा लेते हैं। देखिए हमारी पिन फिट हो चुकी है। अब इसके बाहर एक बुश लगेगा छोटा वाला, हम बुश भी लगा लेते हैं। आप ये बुश देख रहे हैं, कुछ इस तरह का बुश होता है, हम बुश को लगा लेते हैं और हमारी ये सेट कंप्लीट हो चुकी है। अब हमको मैग्नेट का बोल्ट लगाना है, हमारी बारी मैग्नेट के बोल्ट लगाने की है।
चलिए देखिए बिल्कुल फ्री हो चुका है हमारा मैग्नेट, हमारी गरारी वहाँ पर फ्री हो चुकी है। देखिए अब हमारी सेल्फ वगैरह कुछ नहीं घूम रहा है। पहले क्या था, ये सारी चीज़ें घूम रही थी, इसलिए हमारा किक टाइट चल रहा था और आवाज़ आ रही थी। चलिए दोस्तों मैग्नेट का बोल्ट लगा लेते हैं और टाइट कर लेते हैं। गोटी की मदद से बड़ी तरीके से हम टाइट कर लेते हैं। दोस्तों हमारी सेट कंप्लीट हो चुकी है, हमने मैग्नेट कवर पैकिंग भी लगा लिया है। अब हम मैग्नेट कवर लगा लेते हैं और हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। देखिए हमारी सेट कंप्लीट हो चुकी है, हमने सारे बोल्ट लगा लिए हैं और हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। आप लोगों को हमारी वीडियो कैसे लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो आपको हर रोज़ नई से नई मालूमात मिलती रहे तो आप हमारे चैनल काजी ऑटो सर्विस को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिल सके।